शेष में पुलिस हाथ में धरा पड़ी कफ सिरप कारोबार मास्टरमाइंड सान नेगी। किछि दिन है पुलिस आखिरे धूली दे लुचि बुलुला सान नेगी। 2019 में 20 तारिख में भुवनेश्वर गिरफ होता सान नेगी और तार सहयोगी प्रशांत खेती पर जमीन में आसी पुणी कफ सिरप निशा कारोबार को कंट्रोल करुला सान नेगी। भुवनेश्वर रही पश्चिम ओडिशार विभिन्न स्थान को कफ सिरप चालाण करथाय सान। कफ सिरप बोझे गाड़ी जाउथुवा बेले पछरे अन्य एक गाड़ी रे नजर रखिथाए। गत वर्ष नवेम्बर 28 रे कफ सिरप बोझे पिकअप गाड़ी को धरितिला पुइंतला पुलिस। जबत होइतिला 10,000 बोतल कफ सिरप। सेतेबेले सान नेगीर मुख्य सहयोगी प्रशांत और गाड़ी ड्राइवर समेत 3 जन को गिरफ करथिला पुलिस। किंतु पुलिस आखिरु खसी जाइतिला सान। 2 दिन तले कौनसी सूत्रु खबर पाइथिला बलांगीर पुलिस। एक स्वतंत्र पुलिस टीम भुवनेश्वर सान नेगी सह तार 2 सहयोगी अजित नंद और फारूक खान को उठाई आनी गुप्त स्थान रखी पचराउचरा करछि। एपरिकी सोशल मीडिया रे घुरी बुलुथिबा कफ सिरप गैंग सदस्यंकर फोटो राजा आचार्यंक सह थिबारु एहार चेर भुवनेश्वर और कटक पर्यंत लंबिथिबा संदेह करा जाउछि। एक्चुअली बलांगीरटा पंजाब भाया अवस्था हो गलान। इन कफ सिरप और अन्य निशा बहुत मात्रा रे बढ़ी गलान एवं आईन श्रृंखला परिस्थिति भी सृष्टि होउजे निशाखोर मानकर लगी। पुलिस प्रशासन टिके स्ट्रिक्ट एक्शन जदि नेबे ताहले हुए तो इमानकर ऊपर कंट्रोल हबा नाहले एटा सोसाइटी के बहुत क्षति होउछि। विभिन्न समय रे पश्चिम ओडिशार भिन्न भिन्न स्थान रे चढ़ाऊ करी बहु परिमाण रे कफ सिरप जबत करछि पुलिस। किछि मास तले उत्तरांचल डीआईजी हिमांशु लाल तांको ट्वीट रे कफ सिरप को निशा भावे ग्रहण एक सांघातिक समस्या बोली दर्शाइथिले। या परे विभिन्न जगह कफ सिरप सेवन कुप्रभाव उपरे लोकों को सचेतन पाई छात्र छात्री और बुद्धिजीवी को नहीं सभा समिति और शोभायात्रा करथिला बलांगीर पुलिस। तथापि एथरु बर्ती पाउनांती युवपीढ़ी। निशा द्रव्य कारोबार व्यापक भाव में चली। बारंबार पुलिस ए किंगपिंग माफिया मान को गिरफ्त करुछि किंतु सेमाने जमीन रे आसी पुणी से कारोबार को आहरी व्यापक भाव में चालू कर। पुलिस प्रशासन जिला प्रशासन से प्रति दृढ़ आभिमुख्य रखु। तेबे एने कौनसी प्रतिक्रिया देबाकू मना कर दैछंती बलांगीर एसपी। कफ सिरप कब्जा रे निशा कारोबार आउ एबे पुलिस कब्जा रे किंगपिन जेरा चली खोलताड़ हेउची किंतु बार बार गिरफ होई जमीन रे आसी पुणी कारोबार करुची किंगपिन। तेणु एथर कड़ा कार्यानुष्ठान नेबा पई दाबी। बलांगीर कैमरा पर्सन करुणाकर सहित मनोरंजन, ओटीवी।